तो जब कोल्ड कफ हमें होता है तो सबसे पहले ही दिन अगर हम ये रेमेडीज़ फॉलो कर लेंगे तो बड़ा अच्छे रिजल्ट्स आते हैं। इवन आपके एंटीबायोटिक्स और जो टैबलेट्स वगैरह लेते हैं सर्दी जुकाम की, उससे बड़े अच्छे रिजल्ट्स आते हैं। जैसे कि बहुत अच्छा एक नुस्खा मैं बताता हूँ कि जैसे पाइनएप्पल होता है। पाइनएप्पल अगर आपको फर्स्ट डे कफ आपको हो गया, अगर आपको फील हो रहा है, तो आप पाइनएप्पल को अगर कट करेंगे, आधा पाइनएप्पल खा लेंगे ना, आप जादू देखेंगे। एकदम से आपके शरीर में से कफ मेल्ट होने लगेगा, वो कफ को तोड़ के नीचे भेज देगा। पाइनएप्पल का जो एंजाइम है ना, उसे ब्रोमेलिन बोलते हैं। पाइनएप्पल में एक एंजाइम पाया जाता है ब्रोमेलिन, वो बड़ा इफेक्टिव है इसमें। और जिनको पुरानी सर्दी जुकाम है या जिनको आपने देखा पुरानी खांसी है, बहुत ऐसे लोग होते हैं जो दवाइयाँ वगैरह सब ले चुके हैं और सालों से मतलब खांसी का एक बड़ा प्रॉब्लम है, बात बात पे खांसी आती रहती है, उनके लिए बड़ा एक अच्छा नुस्खा है जो कि नेचुरल है बिल्कुल। पोमोग्रेनेट आता है ना हमारा, अनार जिसे हम बोलते हैं, अनार को आप कट करेंगे, एक कटोरी अनार आप ले लेंगे, उसको डायरेक्ट आप गैस पे रख देंगे एक बाउल में, और 1 मिनट से ज़्यादा हमें उसे नहीं सेकना है, स्टर नहीं करना है। तो क्या होगा कि 1 मिनट तक जैसे आप करते जाएंगे ना, तो उसके अंदर से थोड़ा थोड़ा धुआं निकलेगा, थोड़े से स्टीम टाइप हो जाएंगे ना, उसको आप गरम गरम ही कटोरी में ले लें और उसे फिर स्पून से आप खाने लगे। तो जब आप उसे स्पून से खाएंगे तो वो पूरा कफ लेके, जो ड्राई कफ है वो पूरा लेके नीचे उतर जाएगा। और अगर इसको आपने 15 से 20 दिन कर लिया तो आपकी सालों पुरानी खांसी खत्म हो जाएगी।